बंदर ने कैमरा उठाया और अनजाने में एक सेल्फी ले ली जब फोटोग्राफर उसे पोस्ट कर रहा था। वो तस्वीर जल्दी ही वायरल हो गई, लेकिन एक एनिमल राइट्स ग्रुप ने फोटोग्राफर पर केस कर दिया। उनका कहना था कि क्योंकि फोटो बंदर ने ली है, इसलिए उसके कॉपीराइट का मालिक भी वही होना चाहिए। कोर्ट ने फैसला दिया कि जानवर कॉपीराइट के मालिक नहीं हो सकते, इसलिए कानूनी रूप से वह अधिकार बंदर को नहीं मिल सकता। लेकिन वह समूह फिर भी पीछे नहीं हटा। अंत में फोटोग्राफर ने कमाई का एक हिस्सा उस बंदर की प्रजाति की सुरक्षा के लिए दान कर दिया और इसी के बाद मामला खत्म कर दिया गया।